दोस्तों दुनिया का सारे वैज्ञानिक हैरान है, आखिर हमारी पृथ्वी से कैसी आवाज आ रही है। आखिर हमारे पृथ्वी की कैसी आवाज है। आखिर हम हमारे पृथ्वी क्या कहना चाहती है। आइए सारे ग्रहों का आवाज सुन लेते हैं। उससे पहले हम सुनते हैं सन की आवाज। उसके बाद है मरकरी, इसकी सबसे डरावनी आवाज है। तीसरे नंबर पर वीनस, जिनके सुनने के बाद आपके कान फटे फटे रह जाएंगे। नंबर 4 जुपिटर, जो हमारे पृथ्वी सौर मंडल का सबसे बड़ा 4 ग्रह है। आइए इनकी आवाज सुनते हैं, कैसे आवाज करते हैं। दोस्तों पृथ्वी हमसे क्या कहना चाहती है, उनकी आवाज सुनने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों आइए पृथ्वी की आवाज सुनते हैं, पृथ्वी कैसी आवाज करती है। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक टाटा एंड बाय। चैनल को सब्सक्राइब कर